हेलो गाइस, वेलकम टू प्रियांश न्यू ब्लॉग। अभी हम हैं रुद्रपुर इंदिरा चौराहा। क्रांस की गाड़ी का खाली हवा निकल जा रहा था ना कार का, तो हम थोड़ा सा हवा डालने आए थे। आके देखा यहाँ पंचर है गाड़ी में। सब प्रियांश की गाड़ी का पंचर बना रहे हैं। क्या पड़ा है? लिक्विड पुरानी। क्यों ऐसा क्यों लग रहा है? ऐसा क्यों लग रहा है भैया? पता नहीं भैया क्या कह रहे हैं, कोई गाड़ी में लिक्विड पड़ा टायरों में। ये तो मैंने कहा मुझे तो पता नहीं। बाइक की वजह से। किसकी वजह से? बाइक की वजह से सारा हुआ है। ये इतनी फंस गई खड़ी थी इधर। हाँ, पूरे मुसलमान आगे पीछे नहीं हुई। ऐसे निकाल लिया था।